हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आप लोग ठीक होंगे। आज की मेरी वीडियो होने वाली है कि हमारी वॉशिंग मशीन में गड़गड़ की आवाज़ आ रही है और वॉशिंग मशीन सही से चल नहीं रही है। तो आज हम देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम होती है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप तो आज हम देखते हैं कि हम गेयर बॉक्स को कैसे देखें कि वो ख़राब है क्या सही है। गेयर बॉक्स देसी एंड ओरिजिनल कितने रुपये में आता है, तो आज की वीडियो हम देखते हैं। तो चलो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और अमेजिंग और एक्सपेरिमेंट वीडियो देखने के लिए। तो अगर आपकी वॉशिंग मशीन में गड़गड़ की आवाज़ आ रही है तो आप लोगों को सबसे पहले ये करना है कि आप लोगों को वॉशिंग मशीन का ये है जो यहाँ पे चक्री लगी हुई है, इसको आपको साइड में ऐसे ऐसे करना है, ऐसे ऐसे। अगर ऐसे ऐसे हो रहा है तो हमारा गियर बॉक्स ही ख़राब है, और गड़गड़ की आवाज़ आ रही है तो पक्का ही गियर बॉक्स ख़राब है। ऊपर नीचे तो ये हो जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। साइड में ऐसे ऐसे होता है तो हमारा गियर बॉक्स ख़राब ही है, और गड़गड़ की आवाज़ आ रही है फिर भी हमारा गियर बॉक्स ख़राब है। तो आप लोगों को बताता हूँ मैं कि गियर बॉक्स कौन सा होता है और हम इसे रिपेयर कर सकते हैं या फिर हमें न्यू ही लगाना पड़ेगा। तो आप लोगों को बताता है। अभी आप लोगों को मैं मशीन खोल कर दिखाता हूँ गियर बॉक्स कहाँ पर होता है। दोस्तों, हम सबसे पहले वॉशिंग मशीन को पीछे की साइड है वो खोल लेते हैं। तो ये मैंने सभी के सभी नट खोल लिए अभी। तो ये रहे। तो इसे आपको सबसे पहले ऐसे करना है, नीचे दोनों हाथों से करना होगा। फिर ये देखो खुल गया है। तो ये रहा गियर बॉक्स जो यहाँ पे नीचे लगा हुआ होता है, ये होता है गियर बॉक्स। तो मैं आपको दो और दिखा देता हूँ कौन सा ओरिजिनल कितने रुपये में आएगा, डुप्लीकेट कितने रुपये में आएगा। तो यहाँ पे ये लगा होता है गियर बॉक्स, तो मैं भी दिखाता हूँ। तो दोस्त, हमारे पास दो गियर बॉक्स है, एक तो ये रहा और ये रहा। तो मैं आपको बताऊँगा कौन सा डुप्लीकेट होता है कौन सा ओरिजिनल होता है। तो सबसे पहले बात करते हैं ओरिजिनल की कितनी फ़ीस होती है, डुप्लीकेट की कितनी होती है। तो डुप्लीकेट आता है उसकी फ़ीस होती है 250 से लेकर 300 रुपये तक, और जो ओरिजिनल होता है उसकी होती है 450 रुपये। तो वैसे ये डुप्लीकेट पड़ता है 600 रुपये का, क्योंकि वो लेबर भी लेगा। और ओरिजिनल लेंगे तो आप लोगों को 900 800 900 रुपये का पड़ेगा। वो अपनी लेबर भी लेगा और इसकी भी फीस लेगा। 400 रुपये से लेकर 500 रुपये तक किया जाता है ओरिजिनल। तो इन दोनों की निशानी ये है कि ओरिजिनल के साथ ये पीछे वाली चक्री नहीं आती। ये जो चक्री है ये ओरिजिनल के साथ नहीं आती है और डुप्लीकेट के साथ आती है। और डुप्लीकेट और ओरिजिनल की निशानी एक तो यही है, और दूसरी यहाँ पे ग्रीस लगा होगा, ग्रीन ग्रीस। तो हमारी जो दोनों की दोनों ओरिजिनल है, क्योंकि ये एक है तो ये हमारी ख़राब हो गई थी जो पुरानी वाली मशीन है उसकी ओरिजिनल। तो फिर हमने ओरिजिनली लगवाई थी, तो ये है वो। क्योंकि इसके साथ चक्री नहीं आई थी तो हमने इसकी निकाल के इसके लगा दी। तो अगर आपकी मशीन में भी खड़खड़ की आवाज़ आ रही है तो आप लोग समझ जाना कि गियर बॉक्स ही ख़राब है। और ये आप चेंज नहीं, रिपेयर भी करा सकते हैं। कई मिस्त्री तो कर देते हैं रिपेयर, कई करते नहीं हैं, क्योंकि रिपेयर करेंगे तो खर्चा कम आता है और नए लेंगे तो खर्चा ज़्यादा आता है। और इन दोनों में डुप्लीकेट और ओरिजिनल में बेस्ट ओरिजिनल ही रहेगा, क्योंकि डुप्लीकेट ख़राब हो जाता है, कुछ महीने चलता है। तो आप लोगों को वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करके बताना, और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि और भी एक्सपेरिमेंट वीडियो आने वाली है और नॉलेज वाली भी वीडियो आने वाली है। तो आप लोग सपोर्ट जरूर करना। दोस्तों, ये वीडियो आपके कहने पर बनाई गई है। आप लोगों ने पूछा था कि हमारी मशीन गड़गड़ कर रही है, हम क्या कैसे पता करें कि क्या प्रॉब्लम है और कितने रुपये में गियर बॉक्स आता है, और भी बहुत सारे सवाल थे जो मैंने इस वीडियो में दे दिया। आप लोगों को जवाब मिल जाएगा। और हमारी मशीन बिल्कुल सही है एकदम। तो ये आपके लिए मैंने इस मशीन को खोला है और आप लोगों को बताया कि कौन सा गियर बॉक्स होता है और हम कैसे पता करें कि हमारा गियर बॉक्स ख़राब है या नहीं। तो धन्यवाद। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। और भी एक्सपेरिमेंट वीडियो आने वाली है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।